अरे भैया वो गाड़ी सर्विस करवानी थी। कौन सी? ये R1। ये वाली? हाँ भाई। इसका यार 500 रुपया लगेगा। 500? हाँ 500 रुपया। हाँ भैया। कितना बता रहा है? वो 500 बता रहा लेंगे। 500? 499 हम कर रहे हैं। अरे अरे भैया मत करना मत करना। है? वो 499 ले रहा है और 500 ले रहे हैं। अरे यार तुम पहले किसके पास आए थे? आपके पास 400। वो तो 400 में कर रहा है। 400 में कर रहा है। 350 बढ़िया, बिल्कुल सर्विसिंग करेंगे, ठीक है? भैया ये करना मत। अरे यार गाड़ी खोले जा रहे हैं। वो तो 350 ले रहा है। मजाक चल रहा है क्या? कॉमेडी चले। 100 में कर देंगे, 100 में कर देंगे। जी भैया। क्या हुआ? ओ भैया जरा गाड़ी सर्विस करवानी थी, वो 100 रुपए ले रहे हैं। 100 रुपया बहुत ज्यादा ले रहा। ले हम फिर बना दे रहे।